हे गाइस, वेलकम बैक अनदर मिनी ब्लॉग। बांधा आते ही मेरा स्वागत बुखार से हुआ। इस ताजगी भरी चाय को पीकर हम चले गए डॉक्टर साहब के पास। तो चलिए शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब को दिखाने के बाद और जांच कराने के बाद डॉक्टर साहब से ये नीली पीली सफ़ेद दवाएं लेने के बाद हम निकल जाते हैं अपने गांव की ओर। रास्ते में एक केन नदी का पुल है। गांव पहुंचते ही हमने खाई दूध रोटी। दूध रोटी को खाने के बाद हम थोड़ी देर आराम करने के बाद टाइम पास नहीं हो रहा था तो चले गए फिशिंग के लिए। 1.5 घंटों के अथक प्रयास के बाद भी हमें फिशिंग के नाम पर कुछ नहीं मिला तो सिर्फ घंटा। अपने कुत्ते के साथ खेलने के बाद, अरे ये कुत्ता है, वो तो मेरा भाई था। और रात में ये भयंकर डिस्कशन करने के बाद कि फ्यूचर में कौन क्या करेगा, हम चले गए सोने। फॉर मोर मनी ब्लॉग डू सब्सक्राइब।